हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम जा रहे हैं खानपुर डैम जो कि इस्लामाबाद में है। तो यार बहुत मज़ा आएगा यार। आज तो मौसम भी बड़ा अच्छा और ये पहाड़ देख के मज़ा ही आ गया, सुकून मिल गया दिल को यार। अब हम करेंगे एडवेंचर। ये हम आ गए हैं इधर, जैकेट शैकेट पहन ली है क्योंकि हमने वो बोट में भी जाना है और हमने स्काई डाइविंग करनी है। बहुत मज़ा आने वाला है आज के व्लॉग में, पूरा देखिएगा। तो यार ये सारे हम अब बैठ गए हैं बोट में और बोट में बड़ा मज़ा आ रहा है और हमने अभी स्विमिंग भी करनी है। मज़ा बहुत आता है यहाँ पे। आप लोग भी ज़रूर आए। क्यों ना, मैंने सोचा क्यों ना मैं भी चला के ट्राई कर लूँ थोड़ा सा यार। मैं बैठते ही फुल रेस दे दी, बड़ा मज़ा आया। तो यार अब मैंने और मेरे बड़े भाई ने घुड़सवारी की, हमें यहाँ पे भी बड़ा मज़ा आया। ये हमने फिर पैरासेलिंग की, ये देखें। तो ऐसे आसमान में जाकर मज़ा ही बड़ा आ रहा था। फिर हमने जेट स्की की। मैं बड़ा खुश था कि मैं पहली दफ़ा जेट स्की करूँगा। मेरे कज़न और मेरा भाई तो चले गए। तो यार ये व्यू है और हमारी शुरू होगी और मैंने तो बड़ी तेज़ भगाई थी, क्या बताऊँ आपको। बड़ा मज़ा आया था हमें तो यहाँ पे। आप भी ज़रूर आए यहाँ पे और विज़िट करें। चीज़ें बड़ी अच्छी चीज़ें हैं यार यहाँ पे। फिर मेरे भाई और कज़न तो वापस आ गए। फिर यार अब हमने ना यहाँ पे स्विमिंग की। आप लोग बिना गाइड का स्विमिंग मत कीजिएगा क्योंकि ये पूरा एक समंदर है। ये हमें भी पूरा लेके जा रहा था पर हमने जैकेट पहनी हुई थी। बड़ों को भी अंदर लेके जा रहा था। ये बड़ा ख़तरनाक काम था। तो यार उम्मीद करता हूँ आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब